Let us start with question number 7. Messrs. Alpha Limited has a factory with two manufacturing departments X and Y. Part of the product of department X is transferred to department Y for further processing and the balance is directly transferred to selling department. The entire production of department Y is directly transferred to the selling department. Interdepartmental stock transfers are made as follows. X department to Y department at 33⅓% over departmental cost. X department to selling department at 50% over departmental cost and Y department to selling department at 25% over departmental cost. We will see. The following information is given for the year ending on 31st March 2013. Department X, department Y and selling department. Please concentrate. Opening stock the over finished goods car 60 units 60,000 rupees, Y may 20 units 40,000 rupees and Z may 50 units 1,28,000 rupees. The raw material is not given, that means opening stock mein raw material kahin pe bhi nahi hai. Raw material consumed diya hua hai, labor charges diya hua hai. You can focus. Raw material and labor charges are only given in department X and department Y. It is not given in selling department because name itself suggests that it is a selling department. That means it is not going to make any production. Sales diya hua hai. You can check sales. Sirf selling department mein diya hua hai 120 units 4,80,000 rupees. Closing stock, finished goods 40, 50 and 60. They have not provided us amounts of closing stock. Out of the total transfer by X department, 30 units were transferred to selling department. You may underline 30 units were transferred to selling department while the remaining are to department Y. Per unit labor, material and labor consumption of X department on production to be transferred directly to the selling department is 300% of the labor and material consumption on units transferred to Y department. इसको थोड़ा आराम से इंटरप्रेट करना पड़ेगा. एक काम करो, इसको ब्रैकेट करो पर यूनिट से लेके Y डिपार्टमेंट तक. फिर से एक बार मैं रीड करता हूं. Per unit material and labor consumption of X department on production to be transferred directly to the selling department is 300% of the labor and material consumption on units transferred to Y department. General administration expenses are given और हमें उन्होंने पूछा है departmental profit and loss account and general P&L. देखो departmental profit and loss account always includes departmental trading account. That means what हमें trading account and P&L account को हमें क्या करना है, columnar form में prepare करना है and general P&L हम तो किस में करेंगे, single columnar के अंदर करेंगे. General P&L का main काम क्या रहता है, वो सिर्फ reserve create करने के काम आता है. लेकिन यहाँ पे departmental trading P&L बनाना इतना important नहीं है, उसकी जो working notes है वो working notes सबसे important है. ठीक है, if you read the question carefully you might have understood कि डिपार्टमेंट एक्स जो है वो डिपार्टमेंट वाई को गुड्स ट्रांसफर करता है एज वेल एज डिपार्टमेंट जेड को, मतलब वाई किसको ट्रांसफर करता है, जेड को. फिर से एक बार, डिपार्टमेंट एक्स वाई को गुड्स ट्रांसफर करता है एंड वाई किसको करता है, जेड को करता है, एज वेल एज डिपार्टमेंट एक्स इज डायरेक्टली ट्रांसफर्ड इनटू जेड. हियर इज अ सेलिंग डिपार्टमेंट. डिपार्टमेंट एक्स क्या करता है, वाई को गुड्स ट्रांसफर करता है एंड वाई to Z. So, ये ultimately chain transfer बनेगा X to Y and Y to Z and department X directly भी Z को unit transfer करता है. वो जो last line मैंने जो bracket करवाई थी वो एक बार आराम से read करो on your own. तो वो line क्या suggest करता है, देखो यहाँ पे X Y को भी गुड्स ट्रांसफर करता है एंड X Z को भी गुड्स ट्रांसफर करता है. इसका मतलब ये हुआ, देखो डायरेक्ट अगर हम लोग सेलिंग डिपार्टमेंट को गुड्स ट्रांसफर करते हैं तो ऑफकोर्स उस पर थोड़ा काम ज्यादा करना पड़ेगा और उसको फिनिश बना के, फाइनल प्रोडक्ट बना के हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, आगे ट्रांसफर कर सकते हैं. दैट इज वाई उन्होंने वो लाइन के अंदर क्लैरिटी दी है कि एक्स जो वाई को यूनिट ट्रांसफर करता है उसके कंपेरिजन में एक्स जो डायरेक्टली सेलिंग डिपार्टमेंट को ट्रांसफर करता है उसमें 300% ऑफ मटेरियल एंड लेबर कॉस्ट लगा है. मतलब ये हुआ कि 3 times कॉस्ट लगा है. इट इज सिंपल वर्ड्स में इंटरप्रेट ऐसे कर सकते हैं कि X टू Y ट्रांसफर करने के लिए 3 यूनिट में जितना काम लगता है उतना काम हमें 1 यूनिट में करना पड़ा है X टू Z के लिए. बराबर है, दैट इज व्हाट दे हैव सेड. वी डोंट नो उसको कहां यूज करना है, कहीं पे भी यूज करेंगे हम लोग, देखेंगे जहां पे भी वो कंफर्टेबल होगा. चलो देखते हैं, यहाँ पे उन्होंने हमें
यूनिट्स का एक टेबल दिया हुआ है डिपार्टमेंट एक्स डिपार्टमेंट वाई एंड सेलिंग डिपार्टमेंट का. आई एम मेकिंग दैट टेबल वंस अगेन. मुझे थोड़े यूनिट्स इसमें मिसिंग दिख रहे हैं, हम लोग फाइंड करेंगे. डिपार्टमेंट एक्स डिपार्टमेंट वाई एंड सेलिंग डिपार्टमेंट. चलो देखते हैं. एक बात तो श्योर है, यूनिट्स का जितना इनफ्लो होगा उतना ही यूनिट्स का क्या होना चाहिए, आउटफ्लो होना चाहिए. वो तो मुझे मैच करना ही पड़ेगा. लेट्स वेरीफाई. देखो हमारे पास ओपनिंग स्टॉक है ऑफ फिनिश गुड्स कितना, 60 यूनिट्स डिपार्टमेंट एक्स के पास, 20 यूनिट्स वाई के पास एंड 50 यूनिट्स सेलिंग डिपार्टमेंट के पास. हमें सेल्स कुछ बोला गया है, लेकिन वी ऑल नो एक्स एंड वाई डायरेक्ट कुछ सेल नहीं करता. डिपार्टमेंट सेलिंग में यानी कि जेड डिपार्टमेंट में 120 यूनिट सेल हुए है. Here they have given us closing stock 40 units in X, 50 units in Y and 60 units in Z. That is what they have said. Now friends, please check. इसको कैसे अंडरस्टैंड करोगे? ये आपका ट्रेडिंग अकाउंट का काइंड ऑफ डेबिट साइड है. डेबिट साइड मतलब क्या हुआ, यूनिट्स आते कहां से है और ये क्रेडिट साइड है, दैट मींस व्हाट यूनिट्स जा कहां पे रहे हैं, बराबर है. So, इतना तो आप लोगों ने सेल्स कर दिया, इतना क्लोजिंग स्टॉक में रखा है और इतना ओपनिंग स्टॉक में. सिर्फ यार इतनी इन्फॉर्मेशन दी है आपको, पता है इसके अलावा हमें क्या क्या चाहिए. यहाँ पे कितने यूनिट प्रोड्यूस हुए, एक्स ने वाई को कितना ट्रांसफर किया, एक्स ने जेड को क्या ट्रांसफर किया, वाई ने जेड को क्या ट्रांसफर किया. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ठीक है, वो सारी इन्फॉर्मेशन नहीं है, हम लोग वन बाय वन फाइंड करेंगे. वन मोर लाइन इज गिवन बिलो द टेबल, प्लीज चेक. आउट ऑफ द टोटल ट्रांसफर बाय एक्स डिपार्टमेंट 30 यूनिट्स वर ट्रांसफर टू सेलिंग डिपार्टमेंट. दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है सबको? आउट ऑफ टोटल ट्रांसफर बाय एक्स डिपार्टमेंट 30 यूनिट्स आर ट्रांसफर टू सेलिंग डिपार्टमेंट. तो देखो मैं यहां पे लिख सकता हूं एक्स टू सेलिंग. यहां पे ध्यान, ये तो इनफ्लो वाला साइड है, तो कहना इसे सेलिंग में मैं 30 का इनफ्लो करूंगा. एक बात बहुत श्योर है, ये 30 इतना जितना इंपॉर्टेंट है ना, उतना ही इंपॉर्टेंट ये डैश रखना है, क्योंकि अदरवाइज फ्यूचर में हम कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहां पे भी कोई नंबर आएगा. कैसे आएगा, क्या लिखा है, एक्स टू सेलिंग मतलब क्या सिर्फ सेलिंग में आएगा? ये दोनों में नहीं आएगा, इनफ्लो सिर्फ सेलिंग. अभी इनफ्लो हुआ कहां से, एक्स ने आउटफ्लो किया होगा तब ना. तो एक्स टू सेलिंग 30 यहां पे, मुझे भी पता है एक्स ने जितने यूनिट सेलिंग को भेजे हैं ना उसमें कुछ उसने 3 times पता है ना वो 300% वाला कुछ आया था. लेकिन यार वो तो कॉस्ट की बात है ना, अभी तो यूनिट्स तो 30 गए, कॉस्ट का जब देखेंगे तब उसका सेलिंग कर लेंगे. चलो अब यहां पे ध्यान कैसे क्लोज करेंगे. देखो इतनी इंफॉर्मेशन सब में दी है, अब तो सब कुछ हमें ही करना है. प्लीज वेरीफाई, आपने 120 यूनिट्स आपको सेल करने हैं, 60 क्लोजिंग स्टॉक में रखने हैं, क्या नहीं से 180 यूनिट्स होंगे. 180 का मुझे आउटफ्लो करना है, इनफ्लो आउटफ्लो सेम तो रखना पड़ेगा. आपके पास 50 यूनिट ओपनिंग स्टॉक में थे, 30 एक्स ने भिजवाए, एक्स ने भिजवाए, तो अब एक ही ऑप्शन बचता है ना मेरे पास, तो क्या नहीं से 100 यूनिट्स. आई कैन राइट डाउन वाई टू जेड. भाई वाई टू जेड अगर यहां पे लिखा तो वाई में आउटफ्लो दिखाना पड़ेगा, सिर्फ वाई में आउटफ्लो. फुट डैश इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब वाई के बारे में सोचो, वाई कहता है मैंने 100 तो जेड को भिजवाए, मुझे 50 क्लोजिंग में रखने हैं. आई सेड ओके, तो यू मस्ट हैव 150 यूनिट्स. अगर 150 का आउटफ्लो है तो 150 का इनफ्लो होना चाहिए, लेकिन उसके पास क्या है, ओपनिंग स्टॉक में सिर्फ 20 और वाई यूनिट लाता कहां से. वेरी गुड, कैन आई राइट डाउन एक्स टू वाई. और अगर एक्स टू वाई हुआ तो इसने 130 भेजे होंगे, सेम लॉजिक. क्या इसे 140 यूनिट्स इसने तो प्रोड्यूस किए होंगे, पता चल रहा है कि नहीं. काफी सारे मिसिंग फिगर्स थे, काफी सारे मिसिंग फिगर्स, बट आपको पता होना चाहिए कि सेलिंग डिपार्टमेंट सेल्स करता है और कुछ यूनिट्स क्लोजिंग स्टॉक में रखता है. अगर ये दोनों चीजें अगर मेरे पास आ जाती है तो आई कैन डेफिनेटली पुट इट ओवर हियर. और अगर इसको यहां पे रख दिया बैलेंसिंग फिगर, फिर एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक सारे बैलेंसिंग फिगर्स मिल जाएंगे. दूसरा एक पॉइंट अगर आप लोग देखोगे तो उन्होंने मुझे क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन नहीं दिया है.
ये तो एपेरेंट है कि क्लोजिंग स्टॉक के यूनिट्स दिए हुए हैं, वैल्यूएशन नहीं दिया। आपको पता है आप ट्रेड डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट जब प्रिपेयर करते हो तो वहां पे यूनिट्स तो हम लिखते ही नहीं है, हम क्या लिखते हैं वहां पे वैल्यूज लिखते हैं। वैल्यू नहीं दिए तो वो तो मुझे फाइंड ही करनी पड़ेगी, समझ में आ रहा है? एक तो वो बात है, दूसरी बात ट्रांसफर फ्रॉम एक्स टू वाई, वाई टू जेड या एक्स टू जेड, उसके तो यूनिट्स भी नहीं दिए थे, कॉस्ट तो डेफिनेटली नहीं दिया है, तो वो सारे कॉस्ट भी किसे हमें ही फाइंड करने पड़ेंगे, समझ में आ रहा है? लेट्स ट्राई टू डिटरमाइन इट वन बाय वन। प्लीज चेक, वी आर मेकिंग अ वर्किंग नोट कॉल्ड कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एंड ट्रांसफर प्राइस। फ्रेंड्स प्लीज वेरीफाई, डिपार्टमेंट एक्स का कॉस्ट कितना, तो कैन आई राइट डाउन ओपनिंग स्टॉक का कॉस्ट देख के बताओ मुझे, चलो 60,000। आई एम राइटिंग डाउन द टोटल कॉस्ट इंस्टेड ऑफ राइटिंग ऑल द एलिमेंट सेपरेटली। टेल मी टोटल कॉस्ट ऑफ डिपार्टमेंट एक्स, यहां पे दे आर इंक्लूडिंग ओपनिंग स्टॉक 60,000 प्लस 182,000 का मटीरियल है प्लस 70,000 का लेबर है। आई होप यू अंडरस्टैंड, ये सब मैं कहां से ले रहा हूं सारे फिगर्स, मुझे बताओ टोटल कितना हो रहा है? 312,000। अब ये हुआ टोटल कॉस्ट, मुझे चाहिए कॉस्ट पर यूनिट। अगर मुझे कॉस्ट पर यूनिट चाहिए तो कैन आई राइट डाउन लाइक दिस, कॉस्ट पर यूनिट इज इक्वल टू टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स। हाँ या ना, ये तो सिंपल सा फॉर्मूला है, टोटल कॉस्ट इज वेरी इजी, 312,000। नाउ फ्रेंड्स टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स, हियर देयर इज समथिंग इंटरेस्टिंग। आप बोलोगे सर टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स यानी ले लो 200, क्योंकि यहां से लोगे तो भी 200 है, यहां से लोगे तो भी 200 है। कॉस्ट मैंने इंक्लूडिंग ओपनिंग स्टॉक लिया है, आया ना? तो यूनिट्स भी इंक्लूडिंग ओपनिंग स्टॉक लेना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेट अस टेक टू 200। अगर आपने यहां पे 200 लिया ना तो सम आपका यहां से रॉन्ग होना स्टार्ट हो जाएगा। चाहे आप 200 यहां से लो या यहां से लो, आई अग्री, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ध्यान सबका यहां पर। पहली बात तो मुझे यहां से लेना है, क्यों वो तो पता चल जाएगा। यहां से लेना है तो यहां पे 30 + 130 + 40 टोटल कितना है? 200। बट फ्रेंड्स प्लीज चेक, ये जो 30 है वो क्या था? एक्स टू सेलिंग था, उस पर कॉस्ट कितना लगा था? 3 times लगा ना। तो कैन आई से टू मेक 30 यूनिट्स इट इज इक्विवेलेंट टू मेक 90 यूनिट्स? हाँ या ना? एक्स टू सेलिंग जो डायरेक्टली जा रहा था उसमें 30 यूनिट्स, आई अग्री, फिनिश गुड्स को आपने 30 यूनिट्स ही भेजा है, लेकिन जब मैं कॉस्ट पर यूनिट डिराइव कर रहा हूं इसमें तो 3 times खर्चा लगा था ना, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? वहां पे लिखा था पर यूनिट मटीरियल एंड लेबर कॉस्ट आर 300% एज कंपेयर टू 300% एज कंपेयर टू दैट मटीरियल एंड लेबर हेड्स, लेबर ओवर हेड्स वी हैव इनकर्ड फॉर एक्स टू वाई। एक्स टू वाई के लिए जितना मटेरियल लेबर ओवरहेड्स इनकर किया था उससे इसमें 300%। तो कहना ही से यहाँ पे जब टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स हम लेते हैं तब मुझे 90 लेना पड़ेगा एक्स टू वाई का, फिर बाकी सब बराबर है 130, बाकी बराबर है 40 क्लोजिंग स्टॉक, कितना आ रहा है 260। कैन यू टेल मी व्हाट इज कॉस्ट पर यूनिट? ₹1200 पर, आई शुड राइट डाउन इक्विवेलेंट यूनिट, आई होप यू आर ओके विद दैट, पर इक्विवेलेंट यूनिट। अब मुझे क्या करना है, देखो आप डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट को फोकस में रखो, वहां पे आप क्या लिखने वाले हो? ओपनिंग स्टॉक। तो ओपनिंग स्टॉक की वैल्यूज है मेरे पास, आप वहां पे मटेरियल लेबर ओवरहेड्स भी लिखोगे, उसकी भी वैल्यूज है। लेबर ओवरहेड्स की वैल्यू जो सम के अंदर दी है वही हम लोग डेबिट में लिखेंगे। लेकिन आपको पता है हम लोगों को लाइक मिसिंग फिगर्स क्या है? एक्स ने वाई को क्या ट्रांसफर किया उसकी वैल्यू डिटरमाइन करनी पड़ेगी, एक्स ने जेड को क्या ट्रांसफर किया उसकी वैल्यू डिटरमाइन करनी पड़ेगी, एज वेल एज क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू भी नहीं है तो क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू भी डिटरमाइन करनी पड़ेगी। आर यू ऑल विथ मी? समझ में आ रहा है? तो चलो हम लोग वी आर इनटू द प्रोसेस टू डिटरमाइन ऑल दिस थिंग्स। जैसे कि एक्स टू वाई, मुझे बताओ नंबर ऑफ यूनिट्स 130 है मल्टीप्लाइड बाय कॉस्ट पर यूनिट इज हाउ मच? 1200 156,000 ट्रांसफर फ्रॉम डिपार्टमेंट एक्स टू वाई। यहां पे पहले मैं क्या लिखूंगा? कॉस्ट ऑफ ट्रांसफर। प्लीज वेरीफाई,
130 मल्टीप्लाइड बाय 1200, आपने बताया 156,000। मुझे एक बात बताओ, प्रॉफिट कितने परसेंट है, अंदर दिया हुआ है प्रॉफिट के परसेंटेज, x टू y, x टू y इज 33⅓, तो कैन आई से इट इज, इसका ये कॉस्टली है उस पे 33⅓ मतलब 52,000 हो जाएगा। कैन आई से दिस इज ट्रांसफर प्राइस फ्रॉम x टू y, लेट्स हैव ट्रांसफर फ्रॉम डिपार्टमेंट x टू सेलिंग। चलो सेम लॉजिक, कॉस्ट देखो वैसे 30 यूनिट्स थे, पर यूनिट कॉस्ट इज 1200, लेकिन यार उसका 300% करना पड़ेगा ना, 3 times करना पड़ेगा ना, बराबर है, तो वो कितना आ रहा है 1,08,000। इसमें हम लोग ऐड करेंगे प्रॉफिट एट द रेट ऑफ, कैन यू गाइड मी, 50% मतलब 54,000, दैट कम्स टू 1,62,000। I can write down transfer price from X to selling price। क्या किया हम लोगों ने, X का cost per unit निकाला और फिर उसको हम लोगों ने दोनों का transfer price count कर लिया। As well as if you want, I can find out value of closing stock of X। हाँ या ना? Closing stock कितने units है? Friends please check, 40 units। इसमें तो हमें cost ही चाहिए ना? So 40 units into 1200, can I say 48,000 rupees? क्योंकि जब जरूरत पड़ेगी तब एक साथ यहां से मुझे सारा डेटा मिल जाएगा, ठीक है? Let's see. Department Y, ये जो हम लोग कर रहे थे ना cost of production and transfer price, वो department X का हो गया, अब किसका कर रहे हैं हम लोग, department Y का। Can you tell me department Y के लिए what is the total cost? ओपनिंग स्टॉक का कॉस्ट कितना है, 40,000 प्लस 20, मटेरियल का कितना है, 20,000, लेबर का कितना है, 32,000, एंड प्लस एक्स टू वाई, एक्स वालों ने जो भाई को सेंड किया उसका, उसके लिए तो कॉस्ट कितना हो जाएगा, 2,08,000 हो जाएगा, सो 2,08,000 मेक अ टोटल 3 lakh रुपीज हो गए। नाउ हम लोग क्या करेंगे, कॉस्ट पर यूनिट, बार बार ये फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, so can I write down 3 lakh rupees? अब सोचो आप 3 lakh में आपने कितने यूनिट्स बनाए, 150। अब चाहे 150 ये लो या ये लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आई होप यू अंडरस्टैंड यहाँ पे क्यों फर्क पड़ रहा था, क्योंकि उसका जो मेकिंग था वो डिफरेंट था, समझ में आ रहा है? सो 150 यूनिट्स होंगे तो ये 2000 पर यूनिट बन जाएगा, समझ में आ रहा है? अब यहाँ पे हम लोग क्या फाइंड करेंगे, ट्रांसफर फ्रॉम बाय टू सेलिंग। कॉस्ट ऑफ ट्रांसफर पहले तो कितने यूनिट ट्रांसफर किए, कितने यूनिट ट्रांसफर किए, 100 यूनिट्स, सो कैन आई राइट डाउन 100 मल्टीप्लाइड बाय 2000 कम्स टू 2 lakh। इसमें हम लोग ऐड क्या करेंगे, प्रॉफिट 25% ऑन कॉस्ट ही है ना, ओके ओके वेरी गुड, 25% ऑन कॉस्ट, सो 2,50,000 इज द ट्रांसफर प्राइस, कीपिंग इन योर माइंड, जब जरूरत पड़ेगी तब लिखेंगे। वैल्यू ऑफ क्या करेंगे अभी, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ डिपार्टमेंट वाई, मुझे बताओ डिपार्टमेंट वाई के क्लोजिंग स्टॉक का क्या वैल्यू होगा, कॉस्ट ही देखना है मुझे, 50 × 2,000 एंड कम्स टू 1 lakh। इसी तरह अब मुझे सेलिंग डिपार्टमेंट का भी फाइंड करना है। आपको लगेगा सर सेलिंग डिपार्टमेंट का कॉस्ट वगैरह फाइंड करके आप क्या करोगे, यहां पे तो ऐसा था कि x टू y क्या जा रहा है, x टू सेलिंग क्या जा रहा है, y टू सेलिंग क्या जा रहा है, सेलिंग डिपार्टमेंट का क्या करेंगे, बट माय आंसर इज वेरी सिंपल। यहां पे भी अपने क्लोजिंग स्टॉक फाइंड किया, यहां पे भी क्लोजिंग स्टॉक फाइंड किया, आई अग्री सेलिंग से कहीं जा नहीं रहा है लेकिन उसका क्लोजिंग स्टॉक तो होगा ना, तो वो तो फाइंड करना पड़ेगा। सो लेट्स हैव टोटल कॉस्ट ऑफ सेलिंग डिपार्टमेंट, यहां पे दिया ओपनिंग स्टॉक कितना है, 1,28,000, एकदम आराम से x2 सेलिंग कितना है, 162,000 प्लस 2, y2 सेलिंग कितना है, 2,50,000 मेक अ टोटल 5,40,000। लेट मी कैलकुलेट कॉस्ट पर यूनिट, तो 5,40,000 डिवाइडेड बाय, कैन आई से 180 यूनिट्स, चाहे यहां से लो यहां से लो,
180 units, and that comes to 3000 per unit. Can I find out value of closing stock? Which is very simple. 60 units. उसका तो कॉस्ट ही मिलेगा मुझे 60 यूनिट्स इनटू 3000 एंड दैट कम्स टू 1,80,000 फ्रेंड्स प्लीज कॉन्सेंट्रेट अभी मैं चिंता करो आप डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट प्रिपेयर कर रहे हो डेबिट साइड पे क्या लिखोगे सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक थिंक अबाउट इट वैल्यूज आर अवेलेबल आई पुट इट You will write down all the types of expenses, material, labor. हाँ मुझे पता है एक्स वाई में आएगा सेलिंग में नहीं आएगा और वो अवेलेबल है लिख लिया आई विल राइट डाउन सेल्स सेल्स मेरे पास अवेलेबल है डिपार्टमेंट जेड का यानी कि सेलिंग डिपार्टमेंट का वो लिख लूंगा मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक मुझे लिखना है क्लोजिंग स्टॉक के आपको यूनिट्स भी अवेलेबल है अमाउंट्स भी अवेलेबल है आप देख सकते हो यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक आ गया यहां पे क्लोजिंग स्टॉक आ गया यहां पे भी क्लोजिंग स्टॉक आ गया मेरे पास वैल्यूज भी अवेलेबल है ओके ट्रांसफर फ्रॉम एक्स टू वाई ऑफ कोर्स एक्स में क्रेडिट में आएगा वाई में डेबिट में आएगा एक्स टू सेलिंग एक्स में क्रेडिट में आएगा सेलिंग में डेबिट में आएगा वाई टू सेलिंग वाई में क्रेडिट में आएगा सेलिंग में डेबिट में आएगा बोलो हो गया एवरीथिंग इज कवर्ड अंडर डिपार्टमेंटल क्रेडिट आप टोटल करोगे ग्रॉस प्रॉफिट मिल जाएगा कैरी फॉरवर्ड करोगे उसके बाद आपको वो जनरल एक्सपेंसेस आप अलोकेट कर दोगे तो आपको नेट प्रॉफिट मिल जाएगा यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है प्रॉब्लम अब कहां पे आएगा पता है जनरल पीएनएल में अब हमें क्या करना है स्टॉक रिजर्व कैलकुलेट करना है क्या करना है हमें स्टॉक रिजर्व कैलकुलेट करना है एक और सरप्राइजिंग मैटर है इस सम के अंदर कि उन्होंने मुझे ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व दिया ही नहीं है आपने देखा है इसमें ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व नहीं दिया है हर बार जब वो लोग ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व देते थे तब वो उसको हम लोग क्रेडिट कर देते थे और क्लोजिंग स्टॉक का हम डेबिट कर देते थे अभी यहाँ पे एक पॉइंट टू बी नोटेड इज वन पॉइंट टू बी नोटेड इज ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व नहीं दिया सो देखते हैं उसका क्या करना है चलो सोचते हैं पहले तो डिपार्टमेंट एक्स का जो क्लोजिंग स्टॉक है उसमें किसी भी डिपार्टमेंट का इंटर डिपार्टमेंटली ट्रांसपोर्ट गुड्स नहीं है तो कहने से इस पे तो कोई रिजर्व की जरूरत नहीं है रिजर्व की जरूरत किस पे आएगी वाई पे आप मुझे सोच के बताओ वाई ने कहां से गुड्स रिसीव किए एक्स से रिसीव किए मतलब क्या हुआ उस पे तो सिर्फ एक्स का प्रॉफिट होगा चेन ट्रांसफर नहीं बनता लेकिन ऑफ कोर्स रिजर्व का एलिमेंट है तो हम उसको रिजर्व क्रिएट करेंगे चलो अभी हेडिंग देते हैं हम लोग रिजर्व ऑन क्लोजिंग स्टॉक ऑफ डिपार्टमेंट वाई देखो अभी एक क्वेश्चन तो वहां पे है ही कि हमें ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व नहीं दिया तो हम उसका क्या करेंगे तो देखो उसका सॉल्यूशन निकाल के बताता हूं मैं आपको क्लोजिंग स्टॉक इसका कितना है 1,00,000 रुपीज है आया ना डिपार्टमेंट वाई का ओपनिंग कितना है 40,000 रुपीज है व्हाट आई एम गोइंग टू डू पता है मैं 60,000 पे रिजर्व क्रिएट करूं नहीं आप लोग सोचो ओपनिंग स्टॉक डेबिट में तो रिजर्व क्रेडिट में क्लोजिंग क्रेडिट में तो रिजर्व डेबिट में तो नेट का डेबिट साइड पे रिजर्व क्रिएट करो खत्म हो गई ना बस खत्म हो गई ना बात अगर आप नहीं देते तो यही करना पड़ेगा सर है अच्छा ना हाउ टू मेक फॉर्मूला इसका फॉर्मूला हम कैसे बनाएंगे चलो देखते हैं डिटेल में डिपार्टमेंट भाई का जो कॉस्ट था वो क्या था ओपनिंग स्टॉक आपको याद होगा ये क्या था ओपनिंग स्टॉक ये क्या था मटेरियल ये क्या था लेबर और ये क्या था हाँ कि नहीं था हम लोग क्या करेंगे इसके अंदर ओपनिंग स्टॉक को हम लोग इसके अंदर ओपनिंग स्टॉक को इग्नोर करेंगे स्टेटिंग दैट इट इज अ फीफो मेथड फीफो मेथड का मतलब क्या होगा फर्स्ट इन फर्स्ट आउट ओपनिंग स्टॉक आके आगे निकल चुका होगा तो हमारे लिए करंट कॉस्ट ऑफ बाय क्या बन जाएगा चलो एडिशन करो मेरे साथ 90+32+2,08,000 टोटल कॉस्ट ऑफ बाय इज 2,60,000 हाँ या ना अब देखो यार 2,60,000 में से आप सब अग्री करते हो सर इसमें तो कोई इंटर डिपार्टमेंटल प्रॉफिट नहीं है इसमें भी इंटर डिपार्टमेंटल प्रॉफिट नहीं है तो प्रॉफिट होगा कहां पे यहां पे कितना होगा उसकी कैलकुलेशन में पहुंच जाओ 2,08,000 यहां से आया था उसमें कितना प्रॉफिट था 52 तो कहना ही से टोटल 2,60,000 में से एक्स का प्रॉफिट हमेशा कितना होता है 52 होता है तो अगर यहां पे 60,000 है तो उस पे एक्स का प्रॉफिट कितना
15000, तो ये क्या बन जाएगा हमारे लिए? पता चल रहा है कि नहीं चल रहा है? फिर से एक बार, जब मैंने टोटल कॉस्ट ऑफ बाय लिया उसमें ओपनिंग स्टॉक इग्नोर किया, समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि ओपनिंग स्टॉक तो वैसे भी क्या था, आगे से कैरी फॉरवर्ड होके आगे निकल जाता है फिफो मेथड के बेसिस पे। तो हमने क्या ले लिया, 20 + 32 + 2 = 8000, सो टोटल कितना हो जाएगा 2,60,000। इसमें प्रॉफिट सिर्फ इसमें है, और वो भी कितना, वो भी कितना, 52,000। तो 260 पे 52,000, 60 पे कितना, ओके इट कम्स 12,000, इट्स ओके, स्मॉल कैलकुलेशन एरर, इट इज 12,000। इज इट डन? अब क्या करना है, डिपार्टमेंट जेड पे मुझे रिजर्व क्रिएट करना है। दैट दिस इज मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ डिपार्टमेंट जेड। मुझे पहले बताओ क्लोजिंग स्टॉक डिपार्टमेंट जेड का कितना है? कहना है जब मान ले 80,000, उसमें से ओपनिंग डिडक्ट करना है, ओपनिंग कितना था? 1,28,000। तो रिजर्व कितने पे क्रिएट करना है? 52,000। अब आप सोचो, वेरी इंटरेस्टिंग, डिपार्टमेंट जेड में गुड्स आते कहां से? तो आप बोलोगे सर बाय से, बट आई विल मेक यू करेक्ट, नो नॉट ओनली फ्रॉम बाय, इट कम्स फ्रॉम एक्स ऑल्सो। So, इसमें अभी क्लोजिंग स्टॉक में क्या बचा होगा वो तो कोई नहीं जानता, एक्स वाले यूनिट होंगे या वाई वाले यूनिट होंगे, क्योंकि आप लोग समझो जो एक्स वाले यूनिट्स होंगे उसमें तो एक ही पर्सन ने प्रॉफिट लगाया, वो कौन है? एक्स, मतलब उसमें तो चेन ट्रांसफर नहीं होने वाला। लेकिन मान लो अगर कुछ गुड्स वाई वाला है तो वाई का प्रॉफिट होगा, उसको अगर आपने डिडक्ट किया तो फिर किसका प्रॉफिट होगा? एक्स का प्रॉफिट होगा। सो दोनों को हमें क्या कर, मतलब ये चेन ट्रांसफर बन जाएगा, बराबर है? तो चलो यहाँ पे ध्यान सबका, I would like to utilize this space. सबका ध्यान याद है, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ जेड इज रुपीज 52,000. ओके आई अग्री इट इज 1,80,000, बट नेट क्लोजिंग स्टॉक वी आर टॉकिंग अबाउट 52,000 रहेगा। इसमें से कुछ गुड्स एक्स टू सेलिंग होंगे और कुछ गुड्स वाई टू सेलिंग होंगे, हाँ या ना? लेकिन कुछ मतलब कितने, आई विल गो फॉर प्रपोर्शनेट, ज्ञान सबका यहां पे 52,000 में से प्रपोर्शनेट करना है, यहां पे ध्यान। कैन आई से दिस वॉज ओपनिंग स्टॉक विच इज टू बी इग्नोर्ड? ये क्या था, एक्स टू सेलिंग, और ये क्या था, वाई टू सेलिंग। ओके कैन यू डू वन थिंग, इन दोनों का टोटल करो, 162,000 + 2,50,000, 412,000। ओके सो कैन आई से टोटल जो आप लोगों ने, इसको तो भूल ही जाओ, फिफो मेथड है वो तो आगे निकल के सेल हो गया होगा, टोटल जो हम लोगों को 412,000 रिसीव हुआ, कैन आई से उसमें से 162 वाज फ्रॉम डिपार्टमेंट एक्स एंड 2,50,000 वाज फ्रॉम डिपार्टमेंट वाई, समझ में आ रहा है? जो टोटल 412,000 हमें रिसीव हुआ उसमें से 162 वाज फ्रॉम एक्स एंड 250 फ्रॉम वाई। तो मैं देखो यहां पे इसका प्रपोर्शनेट करता हूं, 52,000 में से 162,000 डिवाइडेड बाय 4,12,000, आई होप यू अंडरस्टैंड। देखो ये तो सिंपल सा स्टेप है, 4,12,000 में से 162 एक्स से आए हैं तो 52 में से कितने, बराबर है, कितना आ रहा है? 2,0 2,0 4,4,6 4,4,7, इट्स ओके, वी कैन राउंडिंग ऑफ। यहां पे क्या होगा, 52,000 में से 2,50,000 डिवाइडेड बाय 4,12,000, आई होप यू आर विथ मी, वी कैन टेक बैलेंसिंग फिगर आल्सो, इज इट 3,1,5,5,3? अब क्या होगा पता है, जो एक्स टू सेलिंग हुआ है उसमें नॉर्मल स्टॉक रिजर्व, और जो वाई टू सेलिंग हुआ है उसमें चेन ट्रांसफर वाई का स्टॉक रिजर्व में डिडक्ट करूंगा, और उसके बाद मुझे एक्स का भी निकालना पड़ेगा। चलो पहले तो एक्स टू सेलिंग, रिजर्व ऑन एक्स टू सेलिंग, रिजर्व ऑन एक्स टू सेलिंग, कैन आई से जब टोटल कॉस्ट यानी कि ट्रांसफर प्राइस ऑफ एक्स टू सेलिंग, यहां पे देयर ट्रांसफर प्राइस ऑफ एक्स टू सेलिंग 162 था, तब प्रॉफिट कितना था, 54 था, दिस सेगमेंट 162 था, तब रिजर्व का अमाउंट है 54,000। अब कितना है, 20,447 पे कितना,
116. 6816? Yes. Will become what? Reserve. चलो यहाँ पे ध्यान. Reserve on Y to sell. चलो यहाँ पे ध्यान. Transfer price from Y to selling. Transfer price from Y to selling 250. आया मैं यहाँ से 250 पे 50. ठीक है. So 250,000 था. तब reserve है 50,000 rupees. अब यहाँ पे कितना हो रहा है? 3155 3 पे reserve कितना? 6311. Now friends, please concentrate. It is a chain transfer. तो chain transfer में क्या होगा? Closing stock. I can write down from buy to selling. जो हमने 31553 define किया था, अगर उसमें से मैं profit of buy निकाल दूं और reserve of buy निकाल दूं 6311. तो can I say this is total cost of buy? And you know very well कि total cost of buy includes what? X profit. Total cost of buy में क्या होता है? X का profit. So can I write down total cost of buy? जब 260,000 होता है, तब X का profit 52,000 होता है. तो ये 25242 पे कितना? 105048. ओके, सो ये भी क्या बन जाएगा? रिजर्व. तब फ्रेंड्स, व्हेनेवर वी आर मेकिंग जनरल पीएनएल अकाउंट ऑन द डेबिट साइड क्या करना पड़ेगा? 12,000 प्लस 6816 प्लस 6311 एंड प्लस 5048. इज इट डन? इतना हम लोग जब कर देंगे एडिशन, वो सीधा डेबिट साइड पर हमें क्या कर देना है? स्टॉक रिजर्व कर देना है. सो इस एग्जाम्पल में आई होप यू हैव अंडरस्टूड. इस एग्जाम्पल के अंदर ट्रेडिंग पी एंडल, जनरल पी एंडल वॉज नॉट राइट ऑल इम्पोर्टेंट. ये सारे कैलकुलेशन ही इम्पोर्टेंट थे. दैट्स व्हाई वी हैव डन इट. बराबर है? प्लीज राइट इट डाउन.